देख रहे हैं चैनल वन। अलायंस क्लब इंटरनेशनल डिस्ट्रिक्ट 101 की तरफ से सेकंड कैबिनेट मीटिंग 2024-25 का आयोजन 22 सितंबर को एनेक्स होटल में संपन्न किया गया। आइए हमारे चैनल के माध्यम से देखते हैं ये सेकंड कैबिनेट मीटिंग कैसा रहा। आप सभी का आज की मीटिंग में स्वागत है। प्रोग्राम है दिवाली का, ये 26 अक्टूबर है। 26 अक्टूबर दिवाली प्रोग्राम है सफायर बैंक्वेट में। तो पिछले कई प्रोग्राम जैसे पिछली दिवाली, होली, मैंगो मैडनेस, जलवा, 26 जनवरी, 15 अगस्त जितने भी प्रोग्राम हुए, आप सबने बहुत अच्छी अटेंडेंस दिखाई है। मुझे पूरी उम्मीद है दिवाली के प्रोग्राम में भी इसी तरह आप लोग अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। उम्मीद है सहयोग रहेगा। वैसे ये लोग हमेशा ही सहयोग देते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। डिस्ट्रिक्ट का एक एक्टिविटी होने वाला है 24 को, यानी कि परसों। जो लास्ट ईयर डायरेक्टरी निकली थी उसमें कुछ करीब 30,000 अमाउंट बचा था, जिससे कि ये एक्टिविटी करने का डिसाइड हुआ था शायद फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग में ना। तो 24 तारीख को है लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे एक स्कूल में, तो उसका खबर आ जाएगा व्हाट्सएप में। आप लोग आइएगा, अटेंड करिएगा, डिस्ट्रिक्ट का प्रोग्राम है। और मैं एक बार आ गया, लोगों के सबके ड्यूज बेनिट ने कलेक्ट किए, कोई आज भी देना चाहे तो दे सकता। Approval of the minutes of last cabinet meeting. Alai Satish Ji Lakhotia, Alai Shyam Ji Agarwal and Alai SP Somani Ji. Meeting was called to order by DG Alai Radha Somani, followed by her goals and the same was approved by the house. Last year's accounts presented by CT Alai Vikram Agarwal and the same was approved by the house unanimously. Which needs to be corrected with some necessary corrections, and it was decided that the revised budget to be presented in the next cabinet meeting. Committee meeting of the cabinet should be held in every alternate month with founder and senior members. It was also decided that the copy of the minutes of last meeting should be circulated to all cabinet members in advance. हाँ, प्रपोज्ड बजट के लिए किया। वी हैव द रिवाइज्ड प्रपोज्ड बजट बिकॉज देयर वर सम कंफ्यूजन विद द एक्सपेंसेस लास्ट टाइम। एज पर द डेटा वी आर हैविंग 6 लाख रुपीस बजट फॉर द क्लब सब्सक्रिप्शन। डीजी सब्सक्रिप्शन 2.5 लाख, डीजी 1 लाख, अभी डीजी 2 50,000, कैबिनेट सेक्रेटरी 25,000, ट्रेजरर 25,000। इन दिस वे टोटल वी आर कमिंग अराउंड 20,61,000 which is going to be collected during this year. And in the expenses side, cabinet meet and PST, which was supposed to be 4, we have deducted some few amount. We want to minimize the cost. So 80,000 rupees we are taking now for cabinet meet and PST meet. That is coming 3,20,000 approx. And in the district installation, we have already spent 2,82,000. Important events. We have celebrated Environment Day, the cost was 19,000. Yoga Day, it was really a grand success, and really I want to have a round of applause for Bimal Mohan, our DC Yoga. I think this is one of the exclusive program of yoga which was held this year. So many congrats to DC Bimal Mohan ji, and the total cost was just 40,000 rupees. And Mango Festival this year, it was with the help of Kamal Lakhotia ji. Thank you Kamal ji for giving this kind of idea for making the grand success of Mango Festival. The total cost to district was 80,000 rupees. Now again, the Independence Day. This year we have celebrated Independence Day, and I'm really very happy that a lot of care taken by our DG Radha Somani ji for booking the Bhartiya Bhasha Parishad. I think this is one of the exclusive program again we have done in Independence Day, and a lot of members have attended. You are reading the budget, not the account. Okay. 40,000 we have taken amount 40,000. Annual picnic is also in our agenda. So the annual picnic is 80,000 rupees.
69,000. But we are very thankful to our sponsor, Pawan Gupta ji sponsored, and then Manoj Rana Surya ji sponsored, and the chief guest, how much? 21,000. I don't think 2,69,000 is the total expense, but out of that, actual district spent is how much? Want to clarify? Because of that data right now currently in my hand. Diwali meet, we have a proposed budget of 2,70,000. Right? So mostly with Holi meet, we are going to do the awards. So the proposed expenses was 2.50 lakh rupees. And now in district directory also is in our proposed budget. So the cost of district directory is approximately 1,70,000. Printing and stationery jo thoda bahut hota hai, uska 10,000 humne small amount le rakha hai. Then miscellaneous expenses and media coverage and all these expenses 40,000 rupees. So as per our proposed budget, the cost of expenses are going a little higher, 21,51,000. So as per proposed budget, we are in the deficit of 90,000 rupees. But we are very sure we will make up it in, so we are not going to pay anything from our own pocket. And I strongly believe we will get good sponsors for our further programs also. Made by Somani ji. Always budget is round off. Always. What I find is that it is all round off. All round off. And cash balance is zero. It cannot be. Even if it is 1 rupee, that's for sure. Because if you have a budget minus, or account Somani ji banayenge, ye to baat. I have to tell something. In spite of my request so many times, he is not sending accounts, and I requested him to send the accounts in the group so that everyone can see. But elected, and he had not responded. Today itself at 12:30 or at 11, he sent the budget copy to me, and he sent the accounts to me, August account. Previous accounts he already sent to me, and that was already discussed with them. But August account I have received just today. Accounts, the budget. You can check my. I am telling you one time, sir. 6 months is already passed. We have certain members who are in cabinet, who are in advisory committee, who are the DCs, and also there are few clubs. They have not completed their dues. So this is my humble request. In this cabinet meeting, I am not taking anyone's name, that whose payments are dues. So this is my request once again, if the members, the DCs, honorary committee, clubs, if they are available and if they want to pay today, so please pay your dues, so that I should not read in the third cabinet, because in third cabinet meeting, if the dues are not paid, I have to read the names of the members. You are going to get a proposed budget. You are going to get a proper accounts with all the annexures, along with a single penny which we have received, which is expended. Thank you. All RCs and JCs, all the RC JC present here, I will request them to please give their assigned clubs. Alanistic year 24-25 years. 6 months hote jacche. 6 months bhitore. আমি রিজন চেয়ারম্যান, আমার সঙ্গে দুজন জোন চেয়ারম্যান অ্যাটাচ করা হয়েছে, যারা সাতখানা ক্লাব আমাদের সঙ্গে যুক্ত করা হয়েছে। নাম্বার ওয়ান ইয়ারপোর্ট, মাই হোম ক্লাব রয়্যাল হাওড়া, গেটার, দিয়া, কৃষ্ণা, মেগা সিটি। নতুন ক্লাব করা হয়েছে ইউনিভার্সাল, 65 মেম্বার নতুন ক্লাব ওপেনিং করা হয়েছে। 6টা ক্লাব ইনস্টলেশন আমাদের কমপ্লিট করেছে, সবাই ভালো অ্যাক্টিভিটিস করছে। জেটসি এন্ড আরসি আন্ডার মি देयर আর টু জেটসিস আই আলোক পোদার এন্ড আলোক ঋতু অগ্রওয়াল, আই উড লাইক টু কল देम অন দ্য স্টেজ অ্যালং উইথ উই আর গোইং টু অর্গানাইজ আ রিজনাল কনফারেন্স এন্ড রিয়েলি দে আর হেল্পিং মি আউট অন 30th অফ সেপ্টেম্বর and Jagriti is going to organize charter night also, charter day on that day. I want to ask one thing, it should be charter day or charter anniversary? Okay. There are 6 clubs under me and
and one is Alliance Club of Radhe Krishna, Alliance Club of Indrani, Alliance Club of Royal Bengal, Alliance Club of Jagriti, Alliance Club of Shiva, and Alliance Club of Muskan. I would like to give Alok Poddar for reading the reports under him. Associated with me, Shiva and Indrani and Royal Bengal. Indrani done various activities like they have done releasing fish into Gangaji and permanent project of Andan Mahadan and distributed clothes etc. in NGO Ghosh and done ICC oldest activities in Navneer and also done activities Gujarati Mahila Mandal. In dignitaries on the dais of the dais and my dear fellow friends, I am ZC of Alliance Club of Jagriti. First of all, I am reading out it. Alliance Club of Jagriti has done 7 activities in July, 4 activities in August and 10 activities in September. I think as the name suggests, this is the most Jagrut club. If I am not wrong, we can count on every day, like 30 days a week, they do approximately 25 activities if we count it off. These activities reaches out to distribution of food to the less privileged people, doing activities for animals and distributing foods at suburb areas of Sundarbans, which I think is the main activity of Jagriti. Next, Radhe Krishna, being a small club, they do a lot of activities. Priorities and emphasis are given for monthly meeting, and recently they have done a great activity on Radha Ashtami, which was accompanied by fellowship program, and I think they have given a great initiative that they can do it successfully. Next, last and not the least, my home club Muskan. We had done 4 activities in July, 3 activities in August, and September we haven't done anything. We do emphasize on girls' education and women empowerment. Thank you. Dignity is on the rise and off the rise. I am proud to say that Calcutta East, pura alliance ko jitni prestige activity deta hai, I am very much proud to say, pura alliance ka izzat hum log jis hisab se badha rahe hain, aap log sunenge to aapko acha lagega. और मैं कोशिश प्रार्थना करता हूँ आप लोग भी अगर कोई ऐसा कोई फॉलो कर सके तो करिएगा. हमारा परमानेंट एक्टिविटीज़ के अंदर में देखिए, हम लोग मारवाड़ी रिलीफ सोसाइटी में 30 kg टी एवरी मंथ हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं. 30 kg टी एवरी मंथ स्पॉन्सर्ड बाय सुशील जी. इसके अलावा एक परमानेंट प्रोजेक्ट RWAC होम्योपैथी क्लिनिक में 6,000 rupees पर मंथ हम लोग देते हैं. 13-7 को एक वाटर कूलर रुपीज बाई वैल्यू ऑफ नियर अबाउट 40,000 rupees वी स्पेंड इन स्कूल एंड इट वॉज एप्रिशिएटेड बाई एवरी वन. स्कूल में बहुत ही काम का था. 4 अगस्त को हम लोग एक रिफ्यूजी कैंप बोल के संस्था है इसमें नियर टू शियालदा स्टेशन, उसमें हमने 12 कंप्यूटर्स किसको बोलते हैं 12 कंप्यूटर्स हमने लगाए हैं फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी. वो लोग कुछ सीख सकें कर सकें. सावन का प्रोग्राम इतना क्लब लेवल पर इतना जबरदस्त और इतना बढ़िया किया पूरा डिस्ट्रिक्ट के सभी डिग्नेटरीज ने उसमें इन्वाइट में किया और इट वॉज ए वेरी बिग प्रोग्राम. रक्षाबंधन के लिए हम लोग वहाँ पर आपको मिलिट्री कैंप में जा करके एक बार हम लोगों को रिटर्न भी आना पड़ा, परंतु डबल एफर्ट्स करके हम लोग वहाँ पर गए और राखी बांधे. इतने लोग मिलिट्री वाले इतने खुश थे कि हम लोगों को कोई पूछ रहा है. इट वाज आल्सो ए वेरी गुड प्रोग्राम. 1 सितंबर को रोटी ऑन व्हील्स में 7,500 आदमी को व्हील्स पर 580 पीपल को खाना खिलाया. मेडिकल टाटा सेंटर जो है सॉल्ट में राजेराट में जो है उसमें 30 व्हील चेयर्स हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट की. एक गवर्नमेंट स्कूल में लड़कियों के स्कूल में 5 टॉयलेट्स को पूरा जीर्णोद्धार करवाया, जो मुझे लगता है पर्सनली अभी तक का हर एक्टिविटी से दैट इज द वन ऑफ द बिगेस्ट एक्टिविटी बिकॉज दैट इज अ परमानेंट प्रोजेक्ट.
फॉर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के अंदर में इन्होंने, मैं चाहूंगा इनके लिए राउंड ऑफ अप्लॉज हो जाए, इतना अच्छा काम इन्होंने सुमानी इसी लोगों ने किया है, अच्छा कार्य हो रहा है और हमें उम्मीद है कि आगे भी अच्छा होगा और हम लोगों का पूरा सहयोग रहेगा। कैबिनेट जी, मैं आपको बताता हूँ कि जो अपने जो 12 कंप्यूटर लगाए हैं वो अपने एक टीचर भी रखा है, उसको 15,000 रुपया महीना देते हैं तो ताकि, और वहाँ भी अपन एक इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स का भी क्लास शुरू कर रहे हैं और इसी माह में 2 अपने वाटर कूलर भी लगेंगे और एक आई कैम्प होगा। अरे और आपने तो ये इस क्वार्टर की रिपोर्ट पढ़ी है, वो पिछले क्वार्टर में थी जो बाथरूम की है टाटा की। अरे मैं टाटा हॉस्पिटल 2-3 बार दफा गया तो अपनी व्हील चेयर वहाँ मेरे को दिखाई दी तो बहुत अच्छा लगा। हाँ और उनका सदुपयोग हो रहा है। थैंक यू। जो कि इंटरनेशनल पूरा सेंट्रल का इंटरनेशनल हम लोग भेजते हैं एशियाई ग्रुप, पहले एक गीटिंग ग्रुप होता था जो डिस्ट्रिक्ट के लिए होता था, अभी तो उसको डिलीट कर दिया गया है। हमसे आपसे पूछा थे आपने कुछ दिन के लिए डिलीट किया है फिर नया दिया, तो वो अभी कौन सा है, क्या क्या नाम है उसका गीटिंग और अगर किसी का ब्रेकअप देना तो इंटरनल ब्रेकअप भी दे दीजिए। नंबर 1 अंदर में आएगा। हाँ, इन्होंने कहा कि सतीश जी ने 6 मैसेज छोड़े, हमने 6 मैसेज जो छोड़े हैं वो एक आने वाले अपनी फेलोशिप ट्रिप का है, ऑल इंडिया ट्रिप, वो ऑल इंडिया ट्रिप है। उसमें किसी को पर्सनलाइज मैसेज देना है जो दूसरे पढ़े नहीं, आप पसंद दे सकते हो, उसके बाद उसको कैबिनेट मेंबर्स में हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ठीक है। फाउंडर प्रेसिडेंट सतीश जी, आज के हमारी चीफ गेस्ट राधा जी, सोमानी जी, कमल जी, मुझे बोला गया शॉर्ट में बोलने के लिए, डिग्निटीज ऑफ द डायस एंड ऑफ द डायस। ठीक है, मैं ये कहूँगी कि आज की मीटिंग मेरे हिसाब से बहुत सक्सेसफुल रही, इसलिए रही कि बहुत अच्छी चीज़ें सीखने को मिली। पिछली बार बोले हार्ड कॉपीज नहीं बनी, ठीक है व्हाट्सएप में भेज दीजिए, लेकिन इस बार ये डिसीजन बहुत अच्छा हुआ है कि हार्ड कॉपीज भी बने और एक हफ्ते पहले कोर कमेटी में सारा बजट और सारी चीज़ आ जानी चाहिए ताकि कोर कमेटी वाले उसको अप्रूव कर लें, अप्रूव के बाद अपनी मीटिंग भी कर लें और जब यहाँ कैबिनेट में आके बैठे तो फटाफट वो चीज़ अप्रूव हो जाए। ये बहुत अच्छी चीज़ थी, इसके लिए एक बार ज़ोरदार तालियाँ हमारे सोमानी जी के लिए। जो प्रोग्राम हुए हैं राधा जी आपके टाइम के बहुत अच्छे हुए हैं, मुझे पहले ही बोल दिया शॉर्ट में बोलो तो मेरे दिमाग से सारी चीज़ें गायब हो गई एकदम। बहुत अच्छे प्रोग्राम हुए हैं और बाकू में आप लोग गए, सतीश जी लेके गए, मैं गया, जो जो बाकू में गए होंगे बहुत आप लोगों का आनंद आया होगा। फाउंडेशन डे भी आपने बहुत अच्छी तरह मनाया होगा, लेकिन हम यहाँ बैठे बैठे भी उस बाकू के सीन को याद कर रहे थे और सोच रहे थे कोई बात हम नहीं गए तो अगली बार हम जाएंगे, अभी हम लोग तैयार हैं अंडमान जाने के लिए। फाउंडेशन डे 5 तारीख का वहाँ भी मनाया गया बहुत जोर शोर से और यहाँ भी मनाया गया बहुत जोर से, उसके लिए मैं प्रवीण जी को बोलूँगी अगर खड़े हो जाइए, जोरदार तालियाँ इनके लिए, क्योंकि मैंने प्रवीण जी से रिक्वेस्ट की थी प्रवीण जी आधा आप खर्चा करेंगे आधा हम खर्चा करेंगे, लेकिन मुझे लगता है 80% उन्होंने खर्चा किया 20% मैंने खर्चा किया। जब हम लोग भी हमारे सुशील जी ने मारवाड़ी न्यूज सोसाइटी में तो चाय देते ही हैं, यहाँ भी सबको बांटी है, जो लोग बाकू में गए उनको नहीं पहुँची है, मैं सब पहुँचा दूँगी उनको, क्योंकि यहाँ जो आए हैं जो हमारे घर में जो आए थे जो यहाँ वाले थे उनको सब मैंने दे दी है, बाकी मेरी लिस्ट बन गई है। सुशील जी ने बोला भी कि आपने मंगाई नहीं, मैं मंगा लूँगी और जो बाकू में गए मेरी लिस्ट के हिसाब से सबके पास 1-1 किलो का डिब्बा आपके सामान ये सुशील जी का पहुँच जाएगा, आने वाले इंटरनेशनल वाइस प्रेसिडेंट खड़े जोरदार तालियाँ सुशील जी के लिए। मिला सबको मिलेगा, सबको मिलेगा। राधा जी सोमानी इंटरनेशनल प्रेसिडेंट, सरिता जी बर्मन फाउंडर, सतीश लखोटिया जी डिग्निटरी सिटिंग ऑन द डायस ऑफ द डायस एंड माय डियर फ्रेंड्स, सो फार आई वाज गिविंग सजेशंस, now I want to say a few words for the Alliance Clubs International. Today I observed that Jayashree Ji Nimbedkar really did a wonderful job
She was called and she called to more. So the way she involved them also, because if she is successful, she is successful because of the two Joan chairmen. So she gave credit to them. This is a Zionism. And I thank to Kabraji also. He has an enthusiasm. Need to be enthusiastic all the time. वो कहा ना आज कि वो विवेकानंद के जो रामकृष्ण की बात याद आ गई कि रामकृष्ण को खाने का बहुत शौक था, तो वो हर समय बोलते थे ये चीज ऐसे बनाओ, ये चीज ऐसे बनाओ। वो उनको माता को क्या बोलते थे, शारदा माँ को हमेशा बोलते थे ये चीज ऐसे बनाओ, ये चीज ऐसे बनाओ, इसमें घी डालो, इसमें नमक डालो, इसमें मिर्च डालो। एक दिन क्या हुआ, खाना ऐसा बना जिसमें वो खा लिए। शारदा माँ ने बाद में खाया, बोला इसमें तो नमक ही नहीं है। उसने तुरंत विवेकानंद को फोन किया कि तुम्हारे बाबा ने बोला था कि जिस दिन मेरा इंटरेस्ट खत्म हो जाए उस दिन समझ लेना अब हम जाने वाले हैं। तो इतनी छोटी सी बात है लेकिन कितनी मीनिंगफुल है। और वो विवेकानंद आए और 6 दिन बाद वो चले गए। कहने का मतलब है लाइफ के अंदर में एंथुसियाज्म होना चाहिए, हर मेंबर के मन में होना चाहिए। अगर आप कुछ कहना नहीं चाहते, कुछ बोलना नहीं चाहते, कोई बात आपको समझ में आए तो भी चुप, ना समझ में आए तो भी चुप, तो मुझे समझ में नहीं आता है कि हम आए किस लिए। ये जो एजेंडा है, ये जो प्रोटोकॉल है, ये लाइफ में बहुत जरूरी है। हम लोग गए अनजान शहर अनजान जगह, लेकिन वहाँ हमारे स्मार्ट मेंबर्स और कहने चाहिए इंटरेस्टेड मेंबर्स, दो शब्द कहूँगी। मेंबर्स जो है इंटरेस्टेड है और जो मेरे साथ खड़े थे स्मार्ट है। मैं भरत शाह जी के लिए एक बार तालियां बजवाना चाहूँगी। भरत शाह, अरुणा शाह, विनीत बैद, ममता बैद और मनीष लखोटिया, 5 को मैंने कहा था कि हर एक जितने भी क्लब आए तुम नाचना बंद मत करना। कितनी अच्छी बात है कि वो उन्होंने साथ दिया। एंथुसियाज्म ऑन द टॉप, इजंट इट? हाँ, और एक प्रदेश के अंदर में जाके जहाँ हमको स्टेज का भी पता नहीं और गाने का भी पता नहीं, गाने की लिस्ट भी नहीं, लेकिन एक विश्वास मेरा था कि हम अकेले नहीं हैं। इसी तरह देखिए जलवा में भी मैंने कभी अपनी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि हम इतने बड़े बड़े प्रोग्राम कर लेंगे। महाराष्ट्र का तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन सब हम लोग सीख रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं। मेंबर्स भी जो जहां है, क्यों श्याम जी आपकी क्या उन्नति नहीं हुई अलायंस ले पे, परंतु अपनी जगह पर तो कोई भी नहीं खड़ा है। तो 1.5 साल हो गए, 1.5 साल में भी मेजर पार्ट लास्ट ईयर का इन्होंने संभाला। तो देखिए ये राधा जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद है। फिर मैं प्रवीण जैन जी को धन्यवाद करना चाहूँगी कि उन्होंने भी इतना अच्छा काम किया, बहुत अच्छा। मुझे वहाँ खबर मिल गई थी, सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा। डिजायर बोल रही है, उसके पहले इन्होंने बताया कि एंथुसियाज्म, उन सब का सार ये है कि लाइफ में जब तक इंटरेस्ट है तब तक लाइफ है। डिजायर है, ये इंटरेस्ट है, ये एज नहीं, ये एज को हटाने का एक चैनल है जिसे कहते हैं इंटरेस्ट इन लाइफ। First of all, my best wishes and congratulations to each and every Alive member sitting here for the fantastic, wonderful activities you are doing. We just heard from few of our RCs, HCs about the club activities, and we have noted that fantastic, one of the best service activities, not only by East but all the clubs. I don't say particular one club, but all the clubs are doing बहुत अच्छी अच्छी activities कर रहे हैं, and उसके लिए मैं बहुत दिल से आपको हार्दिक बधाइयाँ देता हूँ। बंधुओं, अलायंस जब चालू हुआ था especially तब से हम लोग activity कर रहे हैं। इस वर्ष हमने बहुत अच्छी activities की है, and the best part is I have more or less
अटेंडेड ऑल द एक्टिविटीज प्रायः जितनी बड़ी एक्टिविटीज हुई थी मैंने बहुत कम एक्टिविटीज है जिसको अटेंड नहीं किया होगा प्रायः एक्टिविटीज की है चाहे वो छोटी एक्टिविटी हो चाहे वो 10 मेंबर गए होंगे या 5 मेंबर भी गए होंगे मैं चेष्टा की है मैक्सिमम अटेंड करने की एंड मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा जो लगा इन्वॉल्वमेंट ऑफ मेंबर्स चाहे वो ऑर्डिनरी मेंबर हो चाहे वो कैबिनेट का मेंबर हो चाहे वो क्लब का प्रेसिडेंट हो सेक्रेटरी हो कोई हो सबका जो मैंने इन्वॉल्वमेंट देखा दैट वाज द मोस्ट अप्रिशिएटिंग नॉट ओनली द क्लब प्रेसिडेंट सेक्रेटरीज केवल क्लब के प्रेसिडेंट सेक्रेटरी जो नॉर्मली देखते हैं भाई प्रेसिडेंट है सेक्रेटरी है वो तो करेंगे ही आने बढ़ना ही है लेकिन जो ऑर्डिनरी से ऑर्डिनरी मेंबर इवन न्यू मेंबर्स उनका जो इन्वॉल्वमेंट देखा बहुत अच्छा लगा बहुत आनंद आया एंड मुझे पूरा विश्वास है कि जिस ढंग से हम लोगों ने लास्ट 6 महीने एक्टिविटी किए उससे बेहतरी एक्टिविटी आने वाले 6 महीने में करेंगे हमारे जितनी अलायंस की एक्टिविटीज होती है सर्विस एक्टिविटीज तो एक तरफ हुई एक तरफ हो गई फेलोशिप एंड मेरी ओपिनियन में सबसे ज़्यादा अपने सारे मेंबर को जोड़ के रखने के लिए फेलोशिप एक्टिविटीज़ है एंड फेलोशिप एक्टिविटीज़ भी बहुत अच्छी रही काफ़ी क्लबों ने बहुत अच्छे अच्छे फेलोशिप एक्टिविटीज़ के प्रोग्राम भी किए थे स्पेशली लास्ट जो हम लोगों ने बाकू की ट्रिप की थी दैट वाज वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल फेलोशिप टूर वेयर 164 मेंबर्स फ्रॉम ऑल इंडिया 164 मेंबर हम लोग विदेश में जाके एक अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेशन किया और एक साथ बिना कोई तकलीफ के बिना कोई झंझट के बिना कोई प्रॉब्लम के बिना कोई बीमार हुए बिना किसी का सामान चोरी हुए या बिना किसी का सामान गायब हुए शांति से चोरी भी नहीं हुआ चोरी नहीं दिल चोरी किया सामान कोई चोरी नहीं जी हाँ दिल चोरी किया दिल तो चोरी होना ही है जैसे जैसे अभी ऐसे मेंबर रहेंगे तो सबका दिल चोरा ये चोरी भी कर लेते हैं हम लोग वापस जाना पड़ेगा तो बहुत अच्छा रहा ट्रिप हम लोग का वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल ट्रिप वी रियली एंजॉयड एंड जो हम लोगों ने 5 दिन वहाँ खाया पिया घूमा फिरा एंड बहुत अच्छी एक्टिविटी हो गई अभी भी सब याद करते हैं और उसके बाद में अभी हम लोग नेक्स्ट ट्रिप रख रहे हैं 11 नवम्बर को पोर्ट ब्लेयर अंडमान अंडमान का प्रोग्राम इसलिए बंधु हम लोगों ने किया है कि मैक्सिमम मेंबर्स की रिक्वेस्ट थी कि आप अंडमान कीजिए बिकॉज इंडिया में कलकत्ता दिल्ली बॉम्बे चेन्नई जयपुर ये वो जितनी जगह है कोई ना कोई बहाने से आदमी घूम लेता है कभी शादी हुई कभी क्या हुआ लेकिन एक अंडमान ऐसी जगह है बिना कोई पर्पस के बिना कोई प्रोग्राम बनाए हुए नहीं बनता है इसलिए हम लोगों ने एक स्पेशली इस बार अंडमान का प्रोग्राम रखा है चार्जेस ज़्यादा नहीं है लेकिन चार्जेस 26,000 चार्जेस आई थिंक 26,000 है 26,000 चार्जेस है 5 दिन के और फ्लाइट का चार्जेस है फ्लाइट जितनी जल्दी आप बुक कर लेंगे उतना कम होगा अभी 22,000-23,000 में फ्लाइट मिल रही है अप एंड डाउन बाद में ये बढ़ते बढ़ते 35,000-40,000 हो जाएगी नॉर्मली ये भाड़ा ऑलवेज अंडमान का ज़्यादा ही रहता है तो इसकी अगर जिनको भी इच्छा है जाने की वो अपना बुक कर ले नेक्स्ट बड़ी फेलोशिप ट्रिप हम लोग मार्च में भी करने वाले हैं दैट इज़ फॉर ताशकंद ताशकंद की डेट जो है वो 18 मार्च को है 18 मार्च को हम लोग जाएंगे ताशकंद 71,500 फ्रॉम कलकत्ता दिल्ली ताशकंद दिल्ली कलकत्ता इस बार हम लोगों ने रखा है पहले जो 60 मेंबर जाएंगे उनके लिए 71,500 है बाद में 30 के अलग रेट है यानी और जो दिल्ली से जाएंगे उनका आई थिंक 61,500 काफ़ी रिजनेबल रेट में हम लोगों ने नेगोशिएट करके ये फाइनलाइज किया है एंड ताशकंद विल बी अनदर वेरी हैपनिंग प्लेस एंड इट विल बी वेरी फैंटास्टिक प्लेस वी विल ऑल एंजॉय ऑलरेडी ट्वाइस वी हैव बीन टू ताशकंद बट मेंबर्स के रिक्वेस्ट भी हमने ताशकंद वापस रखा है मेरी एक रिक्वेस्ट है यहाँ पे जी काफ़ी सीनियर मेंबर्स बैठे हैं हमारे बहुत सारे सीनियर मेंबर जो यहाँ बैठे हैं उनके डिस्ट्रिक्ट ड्यूज भी अभी तक बाकी हैं आई वॉज जस्ट सीइंग द लिस्ट टुडे अभी यहाँ पे मैं लिस्ट देख रहा था इसमें हमारे काफ़ी सीनियर मेंबर हैं हम चाहते हैं कि कम से कम आप लोग इमीडिएटली 30 सितंबर के अंदर में जो भी डिस्ट्रिक्ट के ड्यूज है आपके 101 के कैबिनेट के ड्यूज है बिना कोई रिमाइंडर के आप लोग दे दें और 24-25 हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट एरिया रहेगा बिकॉज इस साल में ऑफकोर्स 2 साल पहले हमने अपने अलायंस हॉल का उद्घाटन किया था एक अपनी प्रॉपर्टी करोड़ सवा करोड़ की प्रॉपर्टी हमने अपने अलायंस को खरीदी
जिससे हमारे को एक बहुत बड़ा सेटिस्फेक्शन मिला, उसका हम यूज करते हैं। एंड एक हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारी मल्टी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, आगे मुझे बताइए किनके पास में उनके अपने प्रॉपर्टीज है, बहुत कम। जेसीज भी है, लायंस है, इतना बड़ी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, आई डोंट वांट टू टेक नेम, बट ओनली फ्यू ऑर्गेनाइजेशन दे हैव देयर ओन पर्सनल हॉल और प्रॉपर्टी वेयर दे कैन हैव द मीटिंग। But we are fortunate that our Alliance Club International is having its own hall where we can have meeting for about 50-60 people. President, she has taken a decision to start a old age home bhi nahi, Vanprastha Bhavan. Vanprastha means jahan pe senior citizen jaake enjoy kar sake, they can have a comfortable life. सरिता जी ने मेरे से रिक्वेस्ट की, मैंने 12 कट्ठा जमीन बचपन में नियर गंगा, आई हैव ऑलरेडी एंड नेम हैज बीन ट्रांसफर्ड इन द नेम ऑफ द डिस्ट्रिक्ट 101 वेलफेयर ट्रस्ट, एक रजिस्टर्ड कन्वेंस करके मैंने गिफ्ट दे दी है 12 कट्ठा जमीन। बट उससे भी अच्छा, एक बहुत अच्छा हम लोग के पास में ऑफर आया है, इट इज अबाउट 5-8 बीघा लैंड इन बरेपुर, एक हम लोग का आश्रम है वहाँ पे, हम लोगों ने काफी नेगोशिएशन किया है, इनफैक्ट इस हफ्ते में भी 2 मीटिंग हुई है वहाँ, हमें 5-8 बीघा जमीन मिलेगी जहाँ पे एक हम बहुत बड़ा वानप्रस्थ आश्रम सीनियर सिटीजन के लिए बना सके, जहाँ पे रियली दे कैन एंजॉय द लाइफ, दैट इज द मेन पर्पज, इज नॉट वैसे ओल्ड मैन होम ओल्ड एज होम बोलने से लगता है अरे ओल्ड एज में भेज दिया यानी जेल भेज दिया, जहाँ पे आदमी मरने के लिए वेट कर रहा है। But this one plus ashram, what we are making, what we propose to do, what we propose to organize is for the people who those want to enjoy the senior citizen life. Citizens, senior सबको होना है, but senior citizen केवल age का वो एक खेला है, otherwise one can enjoy any age, whether it is teenage or whether it is old age, every age is enjoyable. हमारे राठी जी को देखिए, every time is enjoying the best. So we have to learn like this. And it is our duty to organize something for the senior citizen. So, वहाँ पे most probably within next 10 days the land will be transferred to us. Initially करीब 1.5 से 2 करोड़ रुपया खर्चा लगेगा. It's not a small project. 1.5-2 करोड़ रुपया project लगेगा. एक-एक कमरे की बनवाई करीबन 4 लाख रुपये लगेगी. उसके अंदर में भी एक स्कीम बनाई गई है जिसमें अगर कोई मेंबर किसी की यादगार में या किसी के अपने नाम से या किसी के भी कोई भी रीजन से अगर वो डोनेट करना चाहे तो उस कमरे के अंदर में उसके अपने एक पत्थर में उसका नाम रहेगा, या तो उसकी किसी की मेमोरी में देना चाहे, किसी का नाम में, कुछ भी वट वेट में भी। यह मैं सारे मेंबर्स को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, बहुत सक्रिय कोऑपरेशन के लिए, बहुत सक्रिय इन्वॉल्वमेंट के लिए, सारे सर्विस एक्टिविटीज में इन्वॉल्वमेंट के लिए और सब कुछ के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सेलिब्रेट योर बर्थडे ऑफ द क्लब, दिस इज माय रिक्वेस्ट। बाकी वंस अगेन थैंक्स अ लॉट टू ऑल द मेंबर्स। सितंबर को अलायंस हॉल में हमारी सेकंड पीएसटी मीटिंग होने जा रही है, कल आप लोगों को मैसेज मिल जाएगा पीएसटी मेंबर्स को जितने भी हैं। एंड जैसा राधा जी ने ऑलरेडी बोल दिया, हमारे डीजी ने 26 अक्टूबर को दिवाली मीट कर रहे हैं अलॉन्ग विद 3rd कैबिनेट एंड पीएसटी मीटिंग जॉइंटली, एंड उसके बाद 4th कैबिनेट एंड पीएसटी मीटिंग हम लोगों ने इस बार सोचा है कहीं बाहर करने का, एक वन नाइट बाहर कोई वन नाइट स्टे करके वो एक आउटिंग भी हो जाएगी और एक जॉइंटली कैबिनेट एंड पीएसटी मीटिंग हो जाएगी। हमारी सोमानी जी इस बारे में कर रहे हैं बाहर कोशिश, मुर्शिदाबाद भी उनकी बात हुई है, वो एक अच्छा डेस्टिनेशन है वहाँ पर वन नाइट। ये कई सारे मेंबरों की भी इच्छा थी, कई मेंबर सर को पर्सनली भी पहले रिक्वेस्ट किए थे कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर दादाजी वैसे तो देखिए ये जो मीटिंग हम लोग करने जाना चाहते हैं उसमें इतना इंटरेस्ट शायद नहीं आएगा जो बाकू में आया था लोगों को, और कमल जी ने तो 5 जनों को प्रिविलेज दे दिया था कि वो सबके साथ डांस करेंगे, ये मतलब आपने बहुत गलत काम किया था कि उन 5 को प्रिविलेज दिया गया, हम लोग उसके लिए मतलब मिस कर दिए बहुत कुछ कि हम लोगों को प्रिविलेज नहीं मिल पाया था। एनीवे वो तो ऐसी बात है, मजाक की बात है, लेकिन बाकी में बहुत मजा आया था, ये बात सही है। अब शहर बहुत कम लोग गए होंगे, वहाँ हेरिटेज साइट्स हैं बहुत सारी, 1000 द्वारी बिल्डिंग है जो कि बहुत फेमस जगह है, सतीश जी गए हुए हैं वहाँ पर,
और भी एक आध जने कोई गए होंगे, लेकिन मेरे ख्याल में ज्यादा लोग नहीं गए हुए, तो वो नई जगह होगी सबके लिए। तो वहाँ अगर आप लोगों का इंटरेस्ट हो तो हम उस जगह के बारे में और ज्यादा डिटेल में सर्वे करके उसके बारे में पूरा मतलब डिटेल भेज देंगे। लेकिन उसका करीब करीब मैंने कुछ रफ आइडिया ली थी, करीब 45,000 रुपया तो करीब बस का लगेगा, 5 घंटे की जर्नी है, तो बस में जाना ही मेरे ख्याल में कंफर्टेबल रहता है। एसी बस अच्छी क्वालिटी की हो तो बस में 5 घंटे एंजॉय सब करके जा सकते हैं। दूसरा, वहाँ पर जो होटलें हैं, एक तो जो है बहुत कॉस्टली होटल है, उसको तो हम छोड़ देते हैं क्योंकि वो उसकी रेट 20-25,000 रुपये पर नाइट की है। हालांकि बहुत बढ़िया होटल है वो, लेकिन उसमें तो अपने मेंबर शायद जाना नहीं चाहेंगे इतने कॉस्टली में। तो उसको छोड़ ही देते हैं, ऐसे भी क्यों इतना कॉस्टली में अपने लोग जाएंगे, रात में सोना है खाली, बात बात की तो दिन भर बाहर ही रहना है। तो उसके अलावा जो दूसरी होटलें हैं 5-6,000 रुपया पर नाइट की है। अब हम यहाँ रुकेंगे वही 5 स्टार दिन में भेज दूंगा। थैंक तो ये हमारे मुस्कान मेंबर्स की तरफ से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने बुकिंग्स नहीं की हो और आप पोस्टपोन कर सकते हैं तो उसको 13 कर दीजिए, क्योंकि हम 8 से 12 तक भक्त चरित्र की कथा रख रहे हैं और हम चाहते हैं अलायंस के सारे मेंबर्स आए और सुने। भागवत रामायण ये सब तो सबने सुनी होगी, लेकिन भक्तों के चरित्र की कथा मुझे नहीं लगता है कि आप बैठे किसी ने भी पूरी तरह सुनी है। 108 भक्त हुए हैं ठाकुर जी के, जिनको भक्त माल बोला जाता है, ठाकुर जी जिनको हृदय से धारण करते हैं, उतने की कथा तो हम नहीं करवा पाएंगे। 5 दिन में हमें लगता है हम 17 से 18 भक्तों की कथा कर पाएंगे, जिनमें 2 से 3 नारियां हुई हैं। हम ये नहीं बोल सकते कि आज की नारी बहुत फॉरवर्ड है या उनकी सोच बहुत आगे है, उनकी कथा उनका चरित्र जब हम सुनेंगे तो हमें लगेगा कि ये हमारी मतलब पुश्तैनी भगवान के टाइम से ये चली आ रही है कि नारी कम नहीं है और उनकी सोच कितनी सशक्त है, ये हम सुनेंगे तभी समझ पाएंगे। तो मैं और हमारे मुस्कान की सभी मेंबर्स ये चाहते हैं कि आप लोग सब ज्वाइन करिए लार्ज नंबर्स में और कोई भी मिस मत करिए। अगर बुकिंग्स नहीं हुई है तो प्लीज पोस्टपोन कर लीजिए। भी हो गए ऑलरेडी फ्राइडे 15 मेंबर जाते हैं, मिनिमम 20 मेंबर अगर जाते हैं, 13 के लिए आपका एक सेपरेट प्रोग्राम हम ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं। 59 मेंबर्स ने कंफर्म किया था आज आने का, विनीत और आए हैं 43 या 44 तो ये थोड़ा गलत हो जा रहा है। मेंबर्स का बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं जो अप टू डेट नहीं है, फिर भी काफ़ी संख्या में लोग आए, अपना टाइम दिया और बहुत हेल्दी डिस्कशंस हुए आज, काफ़ी अच्छे सजेशंस हम लोगों को मिले सीनियर से और उस पर आगे अमल किया जाएगा। और आप सबों का एक बार फिर से धन्यवाद करता हूं और मैं राधा जी से बोलता हूं मीटिंग अच्छा करना।